أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين پچھلے جمعے آپ نے جنت کے بارے میں سنا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جنت بنائی ہی ایسی ہے کہ ہر آدمی کا دل چاہتا ہے کہ وہ رب کی اس جنت میں داخل ہو جائے، چاہے وہ مسلمان ہے یا کافر ہے، اللہ کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، حتیٰ کہ ہندو اور سکھ بھی یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہمارے مرنے والے جنت میں جاتے ہیں۔ اس جنت کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مثل الجنۃ التی وعد المتقون، جس جنت کا متقیوں کو، ڈرنے والوں کو وعدہ کیا گیا ہے، فیہا انہار من ماء غیر آسن، اللہ تعالیٰ نے اس میں پانی کی نہریں جاری کی ہیں، ایسا پانی ہے غیر آسن جو سڑنے والا نہیں، پانی کو یا کسی مشروب کو کچھ وقت گزر جائے اس میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے، پانی کا رنگ بدل جاتا ہے، ذائقہ بدل جاتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جنت میں جو نہریں جاری کی ہیں پانی کی، فرمایا وہ بدبو پیدا نہیں ہوگی اس پانی میں، وَأَنْهَارٌ مِّن لَّبَنٍ لَّمْ يَتَغَيَّرْ طَعْمُهُ، دودھ کی نہریں اللہ جاری کرے گا، لم يتغیر طعمه، اس کا ذائقہ نہیں بدلے گا، جب تک دودھ بھینس کے تھنوں میں ہے تازہ ہے، جب بھینس کے تھنوں سے دودھ نکال لیا جاتا ہے کتنے دن کتنی دیر وہ دودھ اپنی اصلی حالت پر رہتا، اس کو گرم کرنا پڑتا ہے، اس کو فریز کرنا پڑتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جنت میں جو نہریں جاری کی ہیں وہ دودھ کی ایسی نہریں ہیں چاہے اس دودھ کو کتنا ہی عرصہ کیوں نہ ہو وہ سڑنے والا، بدبودار ہونے والا نہیں ہے۔ وَأَنْهَارٌ مِّن خَمَرٍ لَّذَّةٍ لِّلشَّارِبِينَ، وَأَنْهَارٌ مِّن خَمَرٍ، اور نہریں ہوں گی، من خمرن شراب کی، لذت للشاربین جو پینے والوں کے لیے لذت دیں گی، جیسے ایک جگہ فرمایا اس سے انسان کا سر نہیں چکرائے گا، پینے کے بعد آل فال نہیں بکے گا، بلکہ وہ شراب کی ایسی نہریں ہوں گی
जिसमें ऐसी शराब होगी जो पीने वालों को मजा देगी। वानहारुम मिन असलिम मुसफ़ा, और शहद की नहरें होंगी साफ शफाफ। वलहुम फीहा मिन कुल्लि समारात, और हर किस्म के फल हों। पानी बदबूदार ना होने वाला, दूध का जायका ना बदलने वाला, शराब पीने में लज्जतदार सर ना चकराने वाला। इसी तरीके से वह अनहारुम मिन असलिम मुसफ़ा, शहद बिल्कुल साफ और शफाफ। वलहुम फीहा मिन कुल्लि समारात, हर तरह के फल हों। इसके अलावा व मग़फ़िरतुम मिन रब्बिहिम, और जन्नतियों के रब की तरफ से मग़फ़िरत होगी, अल्लाह की रजा हासिल होगी। अब ये सारी चीजें अल्लाह ताला जिक्र करने के बाद फरमाता है, कमन हुआ खालिदुन फिन्नार, ये जो चीजें हैं ये बेहतर हैं, जन्नत में जो नेमते हैं ये बेहतर हैं। कमन हुआ खालिदुन फिन्नार, या वो आदमी बेहतर है जो हमेशा हमेशा की जहन्नम में है, हमेशा आग में जल रहा। ये जो जन्नत में चला गया ये बेहतर है, कमन हुआ खालिदुन फिन्नार, या जो हमेशा के लिए जहन्नम में दाखिल हो गया वो बेहतर है। वसुकू मा अन हमीमा, इसको खौलता हुआ पानी पिलाया जाएगा। फकत्ता अम आहम, उस पानी पीने की वजह से इसके जिस्म में जो अंतड़ियां हैं कट कट कर इसके जिस्म से बाहर निकल जाए। रब की वो जन्नत है जिसमें हर किस्म की नेमते हैं, और रब की वो जहन्नम है जिसमें खौलता हुआ पानी है जिसके पीने से अंतड़ियां कट कर जिस्म से बाहर निकल जाए। अल्लाह इन दोनों का मवाजना करवाता है, फैसला करो जन्नत चाहते हो रब की या जहन्नम, जन्नत चाहते हो तो अमल करना पड़ेगा और जहन्नम चाहते हो तो कुछ भी ना करो, जहन्नम खुद ब खुद मिल जाएगी। फरमाया वनादा अस्हाबुल जन्नत वनादा अस्हाबुल नार अस्हाबुल जन्नत, दोज़खी जहन्नम में पड़े हुए खौलता हुआ पानी जब पिएंगे तो उनको याद आएगा कि अल्लाह ताला ने मुत्तकीन से जन्नत का वादा किया है, वहीं से जहन्नम से ही पुकारेंगे। वनादा अस्हाबुन नार अस्हाबल जन्ना, जहन्नमी जन्नतियों को पुकारेंगे, क्या कहेंगे? अनफीजु अलैना मिनल मा, हमारे मुंह में पानी टपका दो जो अल्लाह ताला ने तुम्हें अता किया है। औ मिम्मा रज़ाकुमुल्लाह, या वो खाना जो अल्लाह ताला ने तुमको अता किया है वही कुछ दे दो, क्योंकि जहन्नम में खौलता हुआ पानी है, ठंडा मशरूब नहीं प्यास बुझाने के लिए, खाने के लिए थोर का दरख्त है। ला युस्मिनु वला युग्नी मिन जू, जो जिस्म में तवानाई भी पैदा नहीं करेगा, भूख को भी कफायत नहीं करेगा। जहन्नमी जन्नतियों को कहेंगे, हमें हम मुंह अपना ऊपर उठाते हैं, अनफीजु अलैना मिनल मा, तुम ऊपर से पानी हमारे हलकों में टपका दो। औ मिम्मा रज़ाकुमुल्लाह, या जो अल्लाह ताला ने तुमको रिस्क दिया है वही रिस्क हमें खिला दो। कालू इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, जन्नती जहन्नमियों को जवाब देंगे, इन्नल्लाह हर्रमहुमा अलल काफिरीन, अल्लाह ताला ने पानी पीने वाला और खाना खाने वाला इन दोनों चीजों को जहन्नमियों पर हराम कर दिया, हम नहीं दे सकते। कौन से जहन्नमी? अल्लज़ीन तखज़ू दीनहुम लहवम वलाइबा, वो जहन्नमी जिन्होंने अपने दीन को खेल तमाशा बना रखा था।
दिल चाहे मानो दिल चाहे ना मानो, मर्जी में आए रब की बात को तस्लीम करो, मर्जी में ना आए ना मानो। बीवी राजी हो जाए तो अल्लाह और उसके रसूल की बातें मान लो, बीवी नाराज हो तो छोड़ दो। कारोबार में नुकसान नजर आने लगे तो सूद ले लो, जुआ खेल लो। दिल करता है कुरान की बात मानो, दिल करता है ना मानो, खेल तमाशा है कुरान। अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ने किन काफरों पर खाना पीना जन्नत का हराम किया है? जिन्होंने दीन को खेल तमाशा बना रखा था। वगर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी ने उनको धोखे में डाल रखा था। बस ये दुनिया ही दुनिया है। हम सब लोग जितने हम नमाजी यहां नमाज पढ़ने के लिए इकट्ठे होते हैं, इल्ला मन रहम रब्बी, हर आदमी दुनिया में इतना मगन है कि दीन की कोई फिक्र नहीं उसे। मुश्किल से चार पांच नमाजों के लिए टाइम निकालता है, फजर तो बिस्तर पर ही हो जाती है, चार नमाजों के लिए कोशिश करके मस्जिद में आ जाता है। ये बहुत बड़ा काम करने वाला, ये पक्का नमाजी, ये दीनदार। बाकी इसकी बाकी जो जिंदगी है, ये एक घंटे का टाइम जो मस्जिद में पांच नमाजों के लिए सर्फ होता है, इसके अलावा बाकी की जो जिंदगी है, वगर्रतहुमुल हयातुद दुनिया, दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल रखा है हम सबको। सुबह से लेकर शाम तक हम क्या करते हैं? दीन के काम, या फिर उतनी दुनिया कमाते हैं जितना शाम को खा लिया जाए, या हम बैंक बैलेंस बनाते हैं, कोठियां खरीदते हैं, जायदादें बनाते हैं, दुनिया की जितनी आसाइशें हैं इकट्ठी करते हैं। हकीकत यह है कि हम तमाम के तमाम मुसलमान दीन से गाफिल, दीन तो बस वो सरसरी सा रह गया। अल्लाह फरमाता है, ये वो काफर हैं जिन पर खाना पीना मैंने जन्नत का हराम किया, जिनको दुनिया की जिंदगी ने धोखे में डाल दिया, दुनिया में धोखे में पड़े रहे। अल्लाह फरमाता है, फल योम अनसाहुम कमा नसू लिका योम हिम हाजा, आज हम तुमको भूल गए। जहन्नम में पड़े हुए तुम कह रहे हो कि जन्नतियों हमारे हलकों में ठंडा पानी टपका दो या खाने की कोई चीज दे दो। अल्लाह जन्नतियों से ही जवाब दिलवा देता है, ये तुमको नहीं मिल सकते कि तुम ऐसे मुजरिम हो कि दुनिया तुम्हें दीन से गाफिल कर देने वाली थी, दुनिया में तुम मगन थे, दीन को तुमने खेल तमाशा बना रखा था। आखिरी मोहर क्या लगाई? फल यौम ननसाहुम, हम तुमको भूल गए, जहन्नम में फेंक कर हमें याद नहीं। कौन कौन जल रहा है? जलते रहो, तुम हमें याद नहीं। फल यौम ननसाहुम, हम आज तुम्हें जहन्नम में फेंक कर भूल गए। कमा नसू लिका यौम हिम हाजा, ऐसे भूल गए जैसे आज की मुलाकात को तुम भूल गए। हम तुम्हें जहन्नम में फेंक कर ऐसे भूल गए जैसे तुम आज की मुलाकात को भूल गए थे। तुम्हें आज की मुलाकात याद नहीं थी, हमें तुम याद नहीं हो कि कौन जहन्नम में जल रहा। वमा कानू बे आयातेना यजहदून, और इस वजह से भी हम तुम्हें यह अजाब दे रहे हैं कि तुम हमारी आयतों का इनकार कर दिया करते। एक और जगह पर अल्लाह ताला जन्नतियों और जहन्नमियों की आपस की गुफ्तगु बयान फरमाता है। वनादा अस्हाबुल जन्नत अस्हाबन नार, जन्नती जहन्नमियों को पुकार कर कहेंगे, अनकद वजदना मा वादना रब्बुना हक्का, ऐ जहन्नमियों, हमारे रब ने हमसे वादा किया था, हमने अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया।
फहल वजत तुम मा वादा रबो कुम हक्का, क्या तुमने भी अपने रब के वादे को सच्चा पाया है? हमने तो अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया, जन्नत की नेमतें हम इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन ये बताओ क्या तुम्हें भी अल्लाह ने वादा दिया था? जहन्नमियों, क्या तुमने भी अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया है? यहां नेमते हैं वहां अजाब है, यहां दूध की नहरें हैं पानी की नहरें हैं शहद की नहरें हैं, वहां पीप और कचलहू है, जख्मियों के जख्मों का धोवन है, वहां खौलता हुआ पानी है। फहल वजत तुम मा वादा रब्बुकुम हक्का, क्या तुमने भी अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया है? क्या तुम्हें भी खौलता हुआ पानी मिल रहा है? जहन्नम के लपकते हुए शोले तुम्हारे जिस्मों को झुलस रहे हैं? क्या जहन्नम की आग ऊपर नीचे से तुम्हें पकड़ रही है? कालू नाम, जहन्नमी जवाब में कहेंगे जन्नतियों हां हमने भी अपने रब के वादे को सच्चा पा लिया। फिर अल्लाह फैसला सुना देगा, फअज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुम बैनहुम, इन दोनों की गुफ्तगू के दरमियान एक आवाज देने वाला आवाज देगा। फअज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुम बैनहुम, इन दोनों की गुफ्तगू के दरमियान आवाज देने वाला आवाज देगा। क्या? अल्लानतुल्लाह अलज़्ज़ालिमीन, ज़ालिमों पर अल्लाह ताला की लानत। ये कहानियां नहीं, ये रब का कुरान है, सच्ची आयात है, जन्नत और दोजख का मवाजना है। जन्नत में जाना चाहते हो तब भी और जहन्नम में जाना चाहते हो तब भी, अल्लाह ताला ने दोनों राहें वाजे कर दी हैं कि जिसका दिल चाहे मोमिन बन जाए, जिसका दिल चाहे काफिर बन जाए। फरमाया अल्लाह ताला ने, मसलुल जन्नतिल्लती वुइदल मुत्तकून, जिस जन्नत का वादा अल्लाह ताला ने जन्नतियों को दिया है, मुत्तकियों को दिया है, परहेजगारों को दिया है, वो कैसी है? तजरी मिन तहते हल अनहार, वो जन्नत ऐसी है कि जिसमें पानी की नहरें जारी हैं। ओ को लोहा दाइम, इसका मेवा हमेशा के लिए है, बिल्कुल करीब है, हाथ दरख्त पर चढ़ने की जरूरत नहीं, लेटे हुए हो खोशा तुम्हारे मुंह के करीब आ जाएगा, तोड़ तोड़ कर खा लो। ओ को लोहा दाइम, इसका मेवा दाइमी है, वज़िल्लोहा, और इसका साया भी दाइमी है। तिलका उबल्लज़ीन तक़ऊ, ये अंजाम है अल्लाह ताला से डरने वालों का। व उकबल काफिरीन नार, और जो जहन्नमी हैं उनकी किस्मत में उनका अंजाम आग है अल्लाह ताला। फरमाया इज़ा रअतहुम मिन मकानिम बईदिन समिउ लहा तग़य्युज़ं व ज़फ़ीरा, जब ये जहन्नम जहन्नमियों को देखेगी, दूर से देखेगी, मिन मकानिम बईदिन, दूर से देखेगी, समिउ लहा तग़य्युज़ं व ज़फ़ीरा, ये जहन्नमी जहन्नम का गुस्से से बिफरना और धारणा सुनेंगे। जब जहन्नम जहन्नमियों को दूर से देखेगी, देखकर गुस्से से बिफरेगी और धाड़ेगी, और जहन्नमी उसकी धार सुनेंगे, उसका बिफरना देखेंगे। इज़ा उल्कू फीहा समिउ लहा शहीकं व हिया तफूर, और जब जहन्नमियों को जहन्नम में फेंका जाएगा, समिउ लहा शहीकं व हिया तफूर, वो इसका धारणा सुनेंगे, व हिया तफूर, और ये गजब से उछल रही होगी, जोश गजब से उछल रही होगी। तकाज़ु तमय्युज़ु मिनल गैस, ऐसे लगेगा कि जैसे ये गुस्से से फट जाएगी।
जहन्नम जब जहन्नमियों को देखेगी, पहले बिफरेगी फिर धाड़ेगी, और ये जहन्नमी इसका बिफरना देखेंगे, इसका धाड़ना सुनेंगे। और जब जहन्नमियों को जहन्नम में फेंक दिया जाएगा, ये जहन्नमी इसकी धाड़ सुनेंगे। वाहिया तफूर, और गुस्से से, जोश गजब से ये उछल रही होगी। तकाज़ो तमय्यज़ो मिनल ग़ैज़, अल्लाह फरमाता है ऐसे लगेगा जैसे ये गुस्से से फट जाए। एक और जगह फरमाया वाइज़ा उल्कू मिन्हा मकानन ज़य्यका, वाइज़ा उल्कू मिन्हा मकानन ज़य्यका, जब इन जहन्नमियों को जहन्नम की तंग जगह में फेंक दिया जाएगा, मुकर्रनीन, और जब इनको फेंका जाएगा इनकी हालत यह होगी इनको जंजीरों में जकड़ दिया गया, जैसा अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, 70 गज जंजीर लाई जाएगी और 70 गज जंजीर के अंदर इसको जकड़ दिया जाए, और जकड़ने के बाद फिर जहन्नम में फेंका जाए। एक तंग जगह जहन्नम की और एक जंजीरों में जकड़ा हुआ। दाओ हुनाले का सुबूरा, वहां पर जाकर ये मौत को पुकारेंगे, काश हमें इस हालत में मौत आ जाए और हमारी जान छूट जाए। अल्लाह फरमाता है ला तदउल यौम सुबूरन वाहिदा वदउ सुबूरन कसीरा, अल्लाह फरमाएगा एक मौत को ना पुकारो, बहुत सी मौतों को पुकारो। तुम ये समझते हो कि एक मौत आने की वजह से तुम्हें निजात मिल जाएगी, नहीं, एक मौत को ना पुकारो, वदउ सुबूरन कसीरा, बहुत सी मौतों को पुकारो। कुल, अल्लाह के नबी को अल्लाह फरमा क्या रहा है, कुल ए नबी अब इनको बता दे, अज़ालिका खैर, क्या ये जहन्नम बेहतर है जिसमें तरह तरह के अजाब जो जहन्नमियों को दिए जा रहे हैं वो तुमने सुन लिए, अज़ालिका खैर, क्या ये बेहतर है, अम जन्नतुल खुल्दिल्लती वुअदल मुत्तकून, या हमेशा की वो जन्नत बेहतर है जिसका वादा अल्लाह ताला ने मुत्तकी से किया है। अब ये मवाजना करते जाएं आप जन्नत का और जहन्नम का कि क्या चाहिए आपको। दिल तो चाहता है जन्नत में दाखिल होने को, लेकिन क्या जन्नत में दाखिल होने की तैयारी कर ली है। अल्लाह फरमाता है अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्नत, तुम्हारा क्या ख्याल है तुम्हें जन्नत में वैसे ही दाखिल कर दिया जाएगा। वलम्मा यातिकुम मसलुल्लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम, अब तक तो तुम्हारी वो हालत नहीं बनी जो इससे पहले लोगों की बनी थी। क्या हुआ था उनको, मस्सतहुमुल बअसा वज़्ज़र्रा, उनको दुख और तकलीफ ने घेर लिया था, बीमारियों ने घेर लिया था, परेशानियों ने घेर लिया था, वो जुलजुलू और उनको झंझोड़ा गया था। हत्ता यकूल रसूल वल्लज़ीन आमनू माहू, यहां तक के रसूल पुकार उठे, मोमिन पुकार उठे, मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी, अला इन नसरल्लाह करीब, इनको बता दो अल्लाह की मदद करीब है। जन्नत में जाने के लिए हर आदमी का दिल चाहता है। अल्लाह फरमाता है क्या तुम्हारा यह ख्याल है कि अल्लाह तुम्हें वैसे ही जन्नत में दाखिल कर देगा, जब तक कि तुम पर वो वक्त नहीं गुजरा जो इससे पहले लोगों पर गुजरा था। क्या हुआ था, मस्सतहुमुल बअसा वद्दर्रा, दुख और तकलीफ ने उनको घेर लिया था, परेशानियों और बीमारियों ने उनको घेर लिया था, वो जुलजुलू और उनको झंझोड़ा गया था। हत्ता यकूल रसूल वल्लज़ीन आमनू माहू, यहां तक के रसूल भी पुकार उठा,
मोमिन भी पुकार उठे मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी, अला इन्ना नसरल्लाह करीब। ए नबी इनको बता दे अल्लाह की मदद करीब। अब यहां पर इस जन्नत में दाखला कैसे होना है, हर आदमी का अपना एक मेयार है। वो समझता है कि इस तरीके से मैं जन्नत में चला जाऊंगा, दो नंबर तरीका इख्तियार कर लूंगा, पीर को राजी कर लूंगा, फकीर को राजी कर लूंगा, मैं जन्नत में चला जाऊंगा। ऐसे ही अल्लाह ताला ने यहूदियों का नजरिया कुरान में बयान किया, वकालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन कान हूदन औ नसारा। जन्नत में या यहूदी दाखिल होंगे या ईसाई दाखिल होंगे, ये इन लोगों का ख्याल था कि जन्नत सिर्फ यहूदियों के लिए बनी है या ईसाइयों के लिए बनी है। अल्लाह फरमाता है तिलका अमानियुहुम, ये इनकी आरजुएं हैं, ये इनकी तमन्नाएं हैं। कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अल्लाह फरमाता है कुल, ए नबी इनको कह दे हातु बुरहानकुम, दलील ले आओ, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो अपने दावे में कि यहूदी या ईसाई ही जन्नत में जाएंगे तो इसकी दलील ले आओ। जैसे कोई आज के दौर में कहे कि जन्नत में सिर्फ वो जाएगा जो बरेली को चले, या जन्नत में वो जाएगा जो देवबंद को चले, या जन्नत में वो जाएगा जो कूफे को चले, या जन्नत में वो जाएगा जो बगदाद को चले, या जन्नत में वो जाएगा जो मिस्र को चले, हम क्या कहते हैं? कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, दलील लेकर आओ। अल्लाह ने कहा फरमाया है कि इन शहरों और इनकी तरफ मंसूब मजाहिब की तरफ के ऊपर चलने से जन्नत मिलती है। अल्लाह ने कुरान में कहा फरमाया है, नबी की हदीस में कहा है। अगर कोई हमारी बात को लेकर कहे तुम भी तो ये कहते हो जो कुरान और हदीस पर चले वो जन्नत में जाएगा, हाँ अल्लाह की कसम वो जन्नत में जाएगा जो अल्लाह के कुरान पर चले, मोहम्मद रसूलुल्लाह के फरमान पर चले। इसकी दलील रब का कुरान है खुद, इसकी दलील मोहम्मद रसूलुल्लाह का फरमान है जो अल्लाह ताला ने इस आयत में बयान फरमाया, लैसा बिअमानियकुम वला अमानिय अहलिल किताब। ऐ मक्के के मुशरिको, तुम्हारी तमन्नाओं और आरजुओं से कुछ नहीं बनेगा, वला अमानिय अहलिल किताब, और अहले किताब की तमन्नाओं और आरजुओं से कुछ नहीं बनेगा। मैं यअमल सूअन युज़ब, जो भी बुरा काम करेगा उसको उस बुराई का बदला दिया जाएगा। वला यजिद लहू मिन दूनिल्लाहि वलीयन वला नसीरा, और क़यामत के दिन वो अल्लाह के अलावा कोई दोस्त और मददगार नहीं पाएगा। वमन यअमल मिनस सालिहात मिन ज़करिन औ उनसा, और जो नेक अमल करेगा मिन ज़करिन औ उनसा, वो मर्द हो या औरत, वहुवा मोमिनुन, और वो मोमिन होगा, फाउलाएका यदखुलून अल्जन्ना, ये लोग जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। यहूदी बनने से जन्नत नहीं मिलेगी, ईसाई बनने से जन्नत नहीं मिलेगी, अहले किताब मक्के के मुशरिक बनने से जन्नत नहीं मिलेगी। जन्नत मिलेगी कैसे? फरमाया वमन यअमल मिनस सालिहात मिन ज़करिन औ उनसा, मर्द और औरत जिसने भी नेक अमल किए, वहुवा मोमिनुन, शर्त यह है कि वो ईमानदार है, शर्त यह है कि वो अकीदा तौहीद पर है, शर्त यह है कि उसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की है, फाउलाएका यदखुलून अल्जन्ना, ये लोग हैं जिनको जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। वो जो हर जुमे हम आपको सबक सिखाते हैं, वहुवा मोमिनुन, ईमान ले आओ, किस पर? कुल आमंतु बिल्लाह। एक सहाबी अल्लाह के नबी से पूछता है, ऐ अल्लाह के नबी कुल ली, ऐ अल्लाह के नबी मुझे एक ऐसी बात बतला दीजिए,
ऐसा नुस्खा तजवीज कर दीजिए, मैं आपके अलावा वो सवाल किसी और से ना करूं। आपने क्या फरमाया, कुल आमंतु बिल्लाह सुम्मस्तकिम। ऐ पूछने वाले, जो मजबूत बात है वो ये कह के मैं अल्लाह पर ईमान लाया और फिर साबित कदम हो जा। अल्लाह पर ईमान लाना वहुवा मोमिनुन, ये है वो ईमान जो मतलूब है। जैसे अल्लाह पर ईमान लाना मतलूब है, ऐसे ही अल्लाह के नबी पर ईमान लाना मतलूब है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये ईमान है, ये अकीदा है, ये बुनियाद है जो हर जुमे हम आपको बतलाते हैं, जिसको मानकर फाउलाएका यदखुलून अलजन्ना, इन लोगों को जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। क्या है तौहीद और रिसालत, दो चीजें हैं अकीदे में, तौहीद और रिसालत दो चीजें हैं, इस पर ईमान लेकर आना है। फिर अमरे साले करने हैं, नमाज, रोजा, हज, जकात, अरकान इस्लाम पर अमल करना, इस पर अमल करने से जन्नत मिलती है। लेकिन इसके साथ अल्लाह ने यह बात तो वाजे कर दी, अगर मोमिन नहीं मुशरिक है, नमाज पढ़ता है लेकिन मुशरिक है, रोजा रखता है लेकिन मुशरिक है, हज के लिए जाता है लेकिन मुशरिक है, बैतुल्लाह का तवाफ भी करता है और कब्र के चक्कर भी लगाता है, अल्लाह से भी मांगता है और पीरों से, मरे हुए पीरों से भी मांगता है, ईमान लाने के बाद अल्लाह के साथ शिर्क करता है, उसके बारे में फरमा दिया इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह, जो अल्लाह के साथ शिर्क करे, फकद हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना, अल्लाह ने इस पर जन्नत को हराम कर दिया, वमावाहुन नार, और इसका ठिकाना जहन्नम है, वमालिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और जालिमों के लिए क़यामत के दिन कोई मददगार नहीं होगा। जन्नत कैसे मिलेगी, ईमान लाकर और अमले साले कर। और जन्नत कैसे ना मिलेगी, अगर शिर्क करेगा फिर जन्नत नहीं मिलेगी, क्योंकि अल्लाह ताला ने जन्नत को हराम कर दिया है कि कोई मुशरिक जन्नत में दाखिल हो। नार, साथ फरमा दिया फिर जाएगा कहां, जन्नत नहीं मिलेगी तो कोई और जगह नहीं छुपने की, जाएगा जहन्नम में, वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और फिर इसका कोई मददगार भी नहीं हो। अल्लाह ने जन्नत हासिल करने के बारे में एक और आयत में तरीकेकार यूं मुतय्यन कर दिया, तिलका हुदूदुल्लाह, ये अल्लाह की हदें हैं, वमन युतिअल्लाह व रसूलह युदखिलह जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा व ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम। मैंने जैसे आपसे कहा था कि यहूदी और ईसाई बनकर जन्नत नहीं मिले।